वर्ल्ड के 10 सबसे डेंजरस डॉग। नंबर 1 पिट बुल, नंबर 2 रॉकवेलर, नंबर 3 जर्मन शेफर्ड, नंबर 4 बुल मास्टिफ, नंबर 5 हस्की साइबोरिचाई, नंबर 6 डावरमैन पिंशर, नंबर 7 डोगो अर्जेंटिनो, नंबर 8 प्रेसा कैनरिया, नंबर 9 बॉक्सर, नंबर 10 वुल्फ हाइब्रिड। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है।